हेलो हेलो। लाइट वाला बोलिए। हाँ तो भाई जी 5 तारीख को नहीं याद कर आपने गाँव में लाइट की काटनी है। लाइट क्यों काटनी है? अरे बाबट ब्याह होने की है राम काका के जना लाइट काटनी है। शादी जना की लाइट क्यों काटनी है? अरे अभी शादी में मैंने बुलाया कौन तो जना बताओ क्या अभी शादी में क्या काजूर कतलीर बे चक्यान कतलियान बे और बनाशीर क्या कालिया रसगुल्ला है अरे क्या माँ चमचम बे और बनाशी अरे क्या मटर पनीर ला सब्जी क्या ब्याह भवन में करी जोर को ब्याह करी अरे क्या बीन क्या बीरत पर बैठ रहा सी जना बताओ ये माँ काल जो बड़े को नहीं गया रो दुख को नहीं होगी माने। अरे सुरेंद्र नई साल आ गई आज है जना नई साल को के छोड़ियो और के पकड़ियो। अब देखो वैसी सी बात है कौन सी छोड़ दी मंजूरी छोड़ दी और बिमली छोड़ दी यार बीड़ी छोड़ दी सिगरेट छोड़ दी मत तो छोड़ दिया तुम बता तुम क्या छोड़ दी और के पकड़ियो? देख मेरे को तो सुरेंद्र बात ये है कि छोड़ना के वो तान तेरा दे नशा पता तो मैं करूंगा ना के छोड़ूंगी। तो बात ये है कि घर वाला टाइम से ब्याह कर देता तो पुरानी सेटिंग छोड़ देता। हेलो आई एम मैं रामदेव इज दी जोगलिया आई एम डिड नॉट इज दी फाइनली। आपने इंग्लिश कहाँ पे सीखी? इंग्लिश देखो मैं के स्कूल के माई सीखी मैं तो इंग्लिश ठेकब ऋषि की अनपढ़ आदमी है सागला भाई है नहीं है माने बुरी आदत गाल दी जो ठेकब ऋषि कहाँ। और बाकी आज भी मेरा रिकॉर्ड है कि मैं इंग्लिश भी बाद में गाड़ तो सीधी मारवाड़ी में काटूं। बता यार सुरेंद्र यार बता दांशी रुकिए क्यों यार हैं बता मिन गंग में कड़ी बैठी हूँ बीच मार गुल्ड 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 और कड़ी मिन का बीच हंसता हूँ ना खुल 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 ये कर लाग जाए यार बता यार मेरी कड़ी बेइज्जती को नहीं होगी यार कड़ी परसिंग मां बैठी हूँ एक कड़ी गली में खड़ी हूँ छोरिया साहब आती हुई अब अंग सामत बता मैं मेरी इमेज बनाशू यार हैं मैं देखो इमेज कम नहीं हो जा अब यार बे छोरिया साहब ऐड कर जाती हुई मैं यहाँ हंसता हूँ बीच में। अब बता यार चौकी थोड़ी यार क्या करा यार बता अभी कोई मिन्ने को जगह तो बता मुंह पर दे लिया मुंह किया अभी दांशी मुंडे पर ठोक ठोका यार बता यार।